अस्सलाम वालेकुम। कैसे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका खिज़र और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बर्डनेस हाउस। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से ही होंगे। यार एक और टेंशन आ पड़ी कि जहाँ मैंने अपने रैबिट को रखा हुआ है, रैबिट की जो केज है उसको जो है ना चेंज करना पड़ गया है, क्योंकि जिसकी जगह पे हम रहते हैं वो रात को आया और उसने ऑर्डर दिया कि भाई अपने बनी को यहाँ से निकालो, जहाँ शिफ्ट करना है करो, वो जगह हमें खाली चाहिए, क्योंकि वो उस जगह को तोड़ के उस जगह में फिर नया सा केज बनाएंगे। पता नहीं अभी बकरी रखने का इरादा है उसका, पता नहीं किस चीज़ का इरादा है, ये अभी हमें मालूम नहीं है। तो उन्होंने ऑर्डर दे दिया है कि अपनी जगह जो है ना शिफ्ट कर दें। तो अभी जाके अपने रैबिट को दूसरी जगह चेंज करते हैं, पानी उसका चेंज करेंगे। और जो हमारी ये पिजन की केज है, इस वाली केज में, ये जो छोटी केज है इसके अंदर हम शिफ्ट करेंगे। तो बाकी धूप वगैरह से बचने के लिए भी उसमें कपड़ा वगैरह लगाना है हमने, तो पूरी तरतीब करते हैं। और अपने कोकटेल के बेबी का विज़िट भी करेंगे। रिंग नेक तो आपने देखे हुए हैं, बाकी जोड़े तो आप लोगों ने सब देखे हैं, लेकिन जो हमारे पास कोकटेल बेबी है वो माशाल्लाह काफ़ी हेल्दी और बड़े हो चुके हैं। तो पहले जल्दी से एक बॉक्स ले लेता हूँ और फिर जो है ना अपने बनी की तरफ जाते हैं, तो उनको शिफ्ट करते हैं। रैबिट के लिए मैंने थोड़ा सा जो है खाना भी ले लिया और उसके लिए ग्रीन ग्रास भी ले ली। तो अभी इस केज में दोबारा जो है ना शिफ्ट कर देंगे और यहाँ पे जो है ना पूरा का पूरा कपड़ा लगा देंगे, क्योंकि यहाँ से सीधी डायरेक्ट अंदर जो है ना धूप पड़ती है, जिसकी वजह से हमारे बनी डिस्टर्ब होते हैं। तो जल्दी से जो है ना बनी को लेके आता हूँ मैं। यहाँ पे खाना डाल दिया और यहाँ पे थोड़ा सा आलू का छिलका और प्याज का छिलका डाल दिया, तो इसको भी निकाल लेते हैं। बाकी मुश्किल नहीं है, वैसे को वैसा पड़ा रहना चाहिए, मुश्किल नहीं है। कचरा बाहर फेंक दिया। और बाकी ये केज जो है ना वैसे तो पिजन के लिए थी, लेकिन अब सिर्फ़ और सिर्फ ये बनी और जो चिकन वगैरह और लेके आऊँगा तो वो सब इसमें शिफ्ट कर दूँगा। अभी बारी है बनी को यहाँ पे वापस लेके आने की, तो उसके लिए जो है ना मैंने ये बॉक्स उठा लिया, क्योंकि 3 बनी हैं, 3 रैबिट हैं, तो उसको लेके आना हाथ में मुश्किल है, क्योंकि वो छलांगे लगाते हैं। तो इसलिए बेहतर है कि एक बॉक्स ले लें, उसके अंदर से फिर लेके आते हैं उसको। बेचारा, ओफ, ओहो, ये क्या छोटा बनी शायद मर चुका है। तो अस्तगफुरुल्लाह, ये क्या हो गया मालूम नहीं, अभी किसी चीज़ ने इसको काट लिया होगा शायद। इसको देखो, अभी समझ नहीं आती। एक और बेचारा मर चुका है, अभी ये 2 सिर्फ बच गए। ये छोटा सा भी बेबी मर चुका है। अब यार पता नहीं क्या है इस जगह में, सब मरते जा रहे हैं। अभी क्या किया जाए समझ नहीं आती। या तो इनको ज़बह किया जाए, हिलाल किया जाए, समझ नहीं आती। आप लोग कमेंट में बताएं कि क्या करना चाहिए, क्योंकि इस केज में भी ऑलरेडी एक पहले फीमेल मर चुकी है और आज एक ये भी मर गई, तो पॉसिबल नहीं है कि ये भी बच जाए दोनों। इनको तो मैं लेके आ गया अभी यहाँ पे शिफ्ट करने के लिए। चलो भाई निकलो।
निकलो नई जगह में। घास भी खाना भी रख दिया, अभी सिर्फ जो है ना अभी पानी वगैरह डाल देता हूँ। और यहाँ पे कपड़ा लगाने के लिए ये भी लेके आया हूँ, तो इसको यहाँ पे लगा देता हूँ ताकि धूप ना जा सके इन तक, क्योंकि हीट बहुत होती है तो ये मर सकते हैं। टाड़ा, कपड़ा यहाँ पे भी लगा दिया और डोर के ऊपर भी लगा दिया, लेकिन मेरा ख्याल है कि इस डोर को यहाँ से थोड़ा सा क्लोज कर दें इसी कपड़े के साथ और इसको जो है ना खुला छोड़ दें, या तो वो जो डोर पड़ा है वो यहाँ पे रख देंगे ताकि कोई चीज़ अंदर ना जा सके। और अभी बारी है, बस इसको पानी रख देता हूँ, फिर जो है ना यहीं पेंट करते हैं, क्योंकि अभी मेरा बिल्कुल दिल नहीं कर रहा। मेरा एक बनी ऑलरेडी मर चुका है, तो वीडियो को यहीं पेंट करेंगे, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। व्लॉग मैंने एंड कर दिया था क्योंकि मेरा दिल ख़राब हो गया था, तो क्योंकि एक और बनी मर चुका है हमारे पास, तो अब सिर्फ 2 बनी रह गए हैं। पहले तो हमारे पास 5 बनी थे, ऑलमोस्ट 3 जो है ना वो मर चुके हैं और बाकी 2 हैं। अभी इनका भी कोई पता नहीं कि कब किस टाइम लटक जाए।